Good afternoon class. How are you all? This is your English class. ओके सभी बच्चे अपनी इंग्लिश नोटबुक ओपन करेंगे, डेट मेंशन करेंगे, क्लास वर्क मेंशन करेंगे. ओके और आज जो वर्क हम करेंगे वर्क मेंशन करेंगे. ओके चलिए स्टार्ट करते हैं. आज हम क्या करेंगे इंग्लिश में? हमने साउंड ऑफ ए भी कर लिया था, ई बी आई ओ है ना. आज हम करेंगे साउंड ऑफ यू. ओके क्या डालेंगे हम सबसे ऊपर? साउंड ऑफ यू. क्या डालना है अपने नोटबुक में सब बच्चों को? साउंड ऑफ यू. कौन सा वर्ड करेंगे आज हम? साउंड ऑफ यू. साउंड ऑफ यू वाले वर्ड करेंगे आज. ओके सभी बच्चे अपनी नोटबुक में क्या लिखेंगे सबसे ऊपर? साउंड ऑफ यू. साउंड ऑफ यू. साउंड ऑफ यू वाले वर्ड करेंगे आज सभी. ओके पहले लिखेंगे, फिर रीड करेंगे एंड लर्न करेंगे. ओके साउंड ऑफ यू वाले वर्ड कौन से होते हैं? जिन वर्ड में यू आता है. ओके जिन वर्ड से यू की वॉइस आती है, साउंड आती है, तो क्या बोलते हैं? साउंड ऑफ यू. ओके चलिए स्टार्ट करते हैं साउंड ऑफ यू वाले वर्ड लिखने. ओके सी यू बी कब. नेस्ट एच यू बी हम. आर यू बी रब. टी यू बी टब. एस यू बी सब. नेक्स्ट लाइन बी यू जी बग. एम यू जी मग. आर यू जी रग. टी यू जी टग. नेक्स्ट एच यू जी हग. नेक्स्ट जी यू एम गम. एच यू एम हम. आर यू एम रम. एस यू एम शम. ओके समझ आ रहा है कैसे लिखने हैं? सी यू पी कप. पी यू पी पप. जी यू पी गप. जी यू एन गन. आर यू एन रन. एस यू एन सन.
B U T but. C U T cut. H U T hut. Okay. Next. N U T nut. R U T rut. B U C K buck. D U C K duck. L U C K luck. M U C K musk. T U C K duck. ओके, हमने साउंड ऑफ यू वाले वर्ड लिख लिए हैं। ओके, अब हम इनको रीड करेंगे। ओके, सभी बच्चों को अपनी इंग्लिश नोटबुक में प्रॉपर लाइन में साउंड ऑफ यू वाले वर्ड लिखने हैं। ओके, ओके स्टूडेंट्स, चलिए अब हम इनको रीड करेंगे। सबसे पहले क्या लिखा है हमने? CUB कब। क्या लिखा है? CUB कब। यू आया हुआ है यहाँ पर, कौन सा वर्ड है ये? साउंड ऑफ यू का। कौन सा वर्ड है? साउंड ऑफ यू का। CUB कब। CUB कब। CUB कब। CUB कब। CUB कब। नेक्स्ट कौन सा वर्ड है? HU का यूज हुआ है यहाँ पर भी। HUB हब। HUB हब। HUB हब। HUB हब। HUB हब। HUB हब। नेक्स्ट RUB रब। RUB रब। RUB रब। TUB टब। TUB टब। TUB टब। TUB टब। TUB टब। नेक्स्ट SUB शब। SUB शब। SUB सब। SUB सब। SUB सब। SUB सब। SUB सब। SUB सब। नेक्स्ट BUG बग। BUG बग। BUG बग। ओके, कौन से वर्ड है? साउंड ऑफ यू। सभी वर्ड में हमने ये पूरी लाइन रीड करी है। सभी वर्ड में यू आया हुआ है ना, और यू की। ओके, अब नेक्स्ट लाइन करेंगे।
B-U-G, bug. Next, M-U-G, mug. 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 कहाँ यूज हुआ है यूकस में? ये यहाँ पर किसका यूज हुआ है? यू का। कौन सा वर्ड है ये? साउंड ऑफ यू। ओके। नेक्स्ट, R-U-G, rug. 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 ओके। नेक्स्ट वर्ड करेंगे T-U-G, tug. T-U-G, tug. T-U-G, tug. T-U-G, tug. T-U-G, tug. H-U-G, hug. H-U-G, hug. H-U-G, hug. नेक्स्ट लाइन करेंगे हम G-U-M, gum. G-U-M, gum. G-U-M, gum. G-U-M, gum. Next, H-U-M, hum. H-U-M, hum. H-U-M, hum. ओके। H-U-M, hum. सभी बच्चों को ऐसे रीड करना है। ओके स्टूडेंट्स। H-U-M, hum. H-U-M, hum. Next, R-U-M, rum. R-U-M, rum. R-U-M, rum. R-U-M, rum. Next, S-U-M, sum. S-U-M, sum. S-U-M, sum. S-U-M, sum. S-U-M, sum. देखिए यू का यूज हो रहा है यहाँ पर भी। S-U-M, sum. S-U-M, sum. Next, C-U-P, cup. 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 नेक्स्ट टाइम करेंगे P-U-P, pup. P-U-P, pup. P-U-P, pup. P-U-P, pup. Next, G-U-P, gup. G-U-P, gup. G-U-P, gup. G-U-P, gup. G-U-P, gup. G-U-P, gup. G-U-N, gun. G-U-N, gun. G-U-N, gun. G-U-N, gun. R-U-N, run. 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 Next, S-U-N, sun. S-U-N, sun. S-U-N, sun. S-U-N, sun. S-U-N, sun. S-U-N,
CUT cut, CUT cut, CUT cut. Next HUT hut, HUT hut, HUT hut, HUT hut, HUT hut. NUT nut, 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 NUT nut. ओके, नेक्स्ट कौन सा है नट के बाद? RUT रट, RUT रट, RUT रट, RUT रट, RUT रट. ओके, अब हम करेंगे नेक्स्ट लाइन. BUCK बग, BUCK bug, BUCK bug, BUCK bug, BUCK bug, BUCK bug. Okay. Next, DUCK duck, DUCK duck, DUCK duck, DUCK duck, DUCK duck, DUCK duck, DUCK duck. Next, LUCK luck, LUCK luck, LUCK luck, LUCK luck, LUCK luck, LUCK luck, LUCK luck. Okay. Next, MUCK muck, MUCK muck, MUCK muck, MUCK muck. TUCK tuck, CUCK tuck, TUCK tuck. ओके, कर लेंगे सभी बच्चे. बहुत अच्छे से लिखना है अपनी नोटबुक में, बिल्कुल प्रॉपर लाइन में, और रीड करना है, अच्छे से लर्न करने हैं. ओके, साउंड ऑफ यू अच्छे से पहचान करनी है सभी वर्ड की, कौन सा साउंड का वर्ड है ये. ओके, बहुत अच्छे से लर्न करेंगे, रीड करेंगे. ओके स्टूडेंट्स, अपनी नोटबुक में अच्छे से लिखेंगे, डेट मेंशन करेंगे. समझ आया ना कैसे रीड करना है, कौन से वर्ड है ये हमारे? साउंड ऑफ यू. सबसे पहले क्या करेंगे अपनी नोटबुक में, लिखेंगे साउंड ऑफ यू, और फिर सभी वर्ड लिखेंगे ये. ओके, सभी वर्ड लिखने हैं और फिर रीड करना है. ओके, डेट मेंशन करेंगे, क्लास वर्क मेंशन करेंगे. ओके, और सभी वर्ड प्रॉपर लाइन में लिखने हैं, नोटबुक डर्टी नहीं करनी है सभी बच्चों को. ओके, बहुत ध्यान से लिखेंगे एंड रीड करेंगे 5 टाइम जैसे मैंने अभी कराया है, और फिर लर्न करेंगे. ओके, बहुत अच्छे से पहचान करेंगे सभी बच्चे कौन से वर्ड है ये. साउंड ऑफ यू, साउंड ऑफ यू. पता चला साउंड ऑफ यू वाले वर्ड कैसे होते हैं. ओके स्टूडेंट्स, देखो हमने कितने सारे लिखे वर्ड साउंड ऑफ यू के. बहुत अच्छे से पहचान हो जानी चाहिए आप सभी को, और बहुत अच्छे से रीड करेंगे सभी बच्चे. 5 टाइम रीड करना है. ओके, ओके, ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू.